साल 1937 भारत के बाजार में एक नया नाम आता है, डालडा वनस्पति घी। अगले 60 साल तक हर रसोई, हर घर और हर थाली में राज करता है। यह गरीब का घी बनता है, भरोसे का नाम बनता है। लेकिन फिर एक दिन ऐसा आता है जब लोग उसी डालडा से नफरत करने लगते हैं जिसे कभी सिर आंखों पर बिठाया था, और कुछ ही सालों में इसका पूरा एम्पायर खत्म हो जाता है। इस कहानी की शुरुआत होती है एक आदमी से, हुसैन डाडा। वह भारत में हॉलैंड से वनस्पति घी लाते थे। उस समय देसी घी बहुत महंगा था और आम लोगों की पहुंच से बाहर था, लेकिन स्वाद और खुशबू के साथ एक सस्ता विकल्प चाहिए था। फिर आते हैं लीवर ब्रदर्स, जो हुसैन दादा के साथ मिलकर 1937 में एक नया ब्रांड बनाते हैं। डाडा में अपना एल जोड़कर नाम रखा जाता है डालडा। इसके बाद शुरू होता है भारत का पहला बड़ा मार्केटिंग अभियान। क्योंकि भारत में उस समय गाड़ियां नहीं होती थी, तो इस मार्केटिंग में गाड़ियां गली गली घूमती थी जिस पर डालडा के डिब्बे का डिजाइन बन होता था। मुफ्त सैंपल बांटा गया और धीरे धीरे लोगों की पसंद डालडा बन गया और हर घर का हिस्सा बन जाता है। 1950 से 1980 के बीच डालडा का मतलब ही वनस्पति घी हो जाता है। हर शादी, हर त्योहार, हर मिठाई में डालडा की खुशबू होती है। इनकी ग्रोथ में भारत की गवर्नमेंट का बड़ा योगदान रहा है। जब भारत की गवर्नमेंट ने देखा कि ये डालडा भारत के हर घर में इस्तेमाल हो रहा है, जिसके बाद डालडा राशन की दुकानों पर बिकने लगा। 1980 तक 40% सेल्स इन्हीं राशन की दुकानों से आती थी। इन्होंने हर साल लाखों टन वनस्पति बेची और 1980 तक डालडा अपने सक्सेस की पीक तक पहुंच गया। लेकिन अब सब कुछ बिखरने वाला था। 1990 के बाद लोग स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होने लगे। डालडा पर आरोप लगने लगे कि इसमें पशु वसा है, यह सेहत के लिए नुकसानदायक है। जिस भरोसे पर यह ब्रांड खड़ा था, वह भरोसा टूटने लगा। नए ब्रांड बाजार में आ गए, सफोला, रिफाइंड ऑयल, और धीरे धीरे डालडा अपना सिंहासन खो देता है। 2003 में हिंदुस्तान यूनिलीवर इस ब्रांड को बेच देता है। एक जमाने का बादशाह सिर्फ एक याद बनकर रह जाता है। ये कहानी सिर्फ एक तेल के ब्रांड की नहीं है, ये कहानी है समय के साथ बदलने की। चाहे आप कितने भी बड़े हों, अगर आपने खुद को और अपने काम को वक्त के साथ बदलना नहीं सीखा, तो एक दिन दुनिया आपको पीछे छोड़ देगी। डालडा गिरा क्योंकि वह बदला नहीं। जिंदगी में वही टिकता है जो बदलना जानता है।